मौसम के साथ ये बहुत आम बात है कि सर्दी खांसी और बुखार हो जाता है। मन काढ़ा बताने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने चूल्हा पर पानी चढ़ा दिया है पैन में। ये है मुलेठी, जो पसारी की दुकान में आसानी से मिल जाता है, और अगर ऐसा नहीं मिले तो इसका पाउडर भी मिलता है। 1 चुटकी डालेंगे हम हल्दी पाउडर, 2 लौंग और दालचीनी। मुलेठी को हमने 2 टुकड़ों में कर दिया है। डालेंगे 10 से 15 तुलसी का पत्ता। डाल देंगे 4-5 दाना गोल मिर्च। अदरक का टुकड़ा हमने डाल दिया इसमें, और थोड़ी सी डालेंगे अजवाइन क्रश करके। और ये सबको 10 से 15 मिनट तक खौलने देंगे। डालेंगे 2 गिलास में हम थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। हमारा काढ़ा तैयार है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।